हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज मैं आपके साथ ऐसा काढ़ा शेयर कर रही हूँ। चाहे तो आपको कोरोना हो चुका है और आप उसके अटैक को कम करना चाहते हैं, या फिर आपको कोरोना नहीं हुआ और आप इससे बचे रहना चाहते हैं, तो आपके लिए ये जान लेना बहुत जरूरी है, जो आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएगा। लेकिन अगर आपको बुखार है, आपको सर्दी खांसी जुकाम है, तो भी आपने इस काढ़े का इस्तेमाल जरूर करना है, क्योंकि ये आपके लिए बहुत मददगार साबित होगा। दोस्तों, अगर आपकी छाती में बलगम जमा रहती है, वो बाहर नहीं निकल रही, आपको जोर जोर से खांसी आती है, तो भी आपके लिए बहुत फायदेमंद है। अगर कोई कोरोना पेशेंट है, उसे खांसी हो रही है, वो भी इस काढ़े का सेवन जरूर करें। दोस्तों, आज के टाइम में जरूरी है कि आप अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा के रखें, इम्यूनिटी को मजबूत करें, और इम्यूनिटी को बढ़ाने वाली जो चीज है वो आज इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ। आजकल तो हर एक इंसान को जरूरी है वायरस से बचे रहना। दोस्तों, ये काढ़ा बनाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, क्योंकि इसमें इस्तेमाल की जाने वाली सारी जो चीजें हैं वो हल्की सी गर्म होती हैं, क्योंकि काढ़ा जो होता है वो तासीर का गर्म होता है, और अब फिलहाल गर्मियां चल रही हैं, तो मात्रा का ध्यान जरूर रखिए ताकि आपको कोई नुकसान नहीं हो। इसके लिए आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, हम यहाँ क्या चीज ले रहे हैं वो है गिलोय। गिलोय को दोस्तों अमृता कहा जाता है। अगर ये गिलोय की बेल नीम के पेड़ के ऊपर चढ़ी हो तो इसका फायदा और भी ज्यादा होता है, क्योंकि गिलोय में ये गुण है कि वो दूसरे पेड़ के गुण भी अपने अंदर ले लेती है। दोस्तों, यानी कि नीम एंटीवायरल एंटीबैक्टीरियल है, वो गुण भी गिलोय के अंदर आ जाएंगे। लेकिन अगर आपके पास नॉर्मल गिलोय है तो नॉर्मल गिलोय की बेल ले लीजिए और उसके एक एक इंच के गिलोय के टुकड़े काट लीजिए। आपने एक बर्तन लेना है और उसके अंदर 2 कप पानी डाल दीजिए। यानी कि हम यहाँ 1 कप पानी तैयार कर रहे हैं, तो 2 गुना पानी डालना है। 2 कप पानी डाल दीजिए और 2 कप पानी के अंदर हमने 2 टुकड़े 1-1 इंच के गिलोय के डाल देने हैं। दोस्तों, हमने इसे क्रश करके डालना है और रात को इसको भिगो कर रख देना है पानी में, और सुबह हमने इस काढ़े को बनाना है और सुबह ही पीना है। आयुर्वेदिक जो काढ़ा होता है ना, वो रात को भिगो कर ही रखा जाता है और सुबह उसको तैयार किया जाता है। उसका असर बहुत ज्यादा हो जाता है। दोस्तों, वैसे तो अकेली गिलोय का काढ़ा ही पी लिया जाए तो ये वायरस से बचा कर रखता है, ये हमारी इम्यूनिटी को बहुत बढ़ा देता है। लेकिन अगर आपको सर्दी जुकाम बुखार खांसी ये प्रॉब्लम्स हैं, या फिर कोरोना हो चुका है, तो आपने इसके अंदर कुछ और चीजों को मिक्स करना है ताकि आपको ये समस्याएं भी दूर हो जाए। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बता देती हूँ इस काढ़े को तैयार कैसे करना है। इस पैन को यानी कि इस बर्तन को आपने गैस के ऊपर रख देना है। इसके अंदर गिलोय तो है ही, इसके अंदर हमने 3 से 4 पत्ते तुलसी के कूट कर डाल देने हैं। इसके अलावा हमने यहाँ 6 से 7 काली मिर्च का पाउडर भी बीच में डाल देना है। हमने 1 इंच अदरक के टुकड़े को डालना है बीच में, पर हमने इसको क्रश करके डालना है, कद्दूकस करके ही डालना है। जो हल्दी हम डाल रहे हैं वो जरूर डालिएगा। दोस्तों, हल्दी को आप अपनी डेली डाइट में जरूर शामिल करें, क्योंकि आज के टाइम में हल्दी लेना बहुत जरूरी है। ये आयुष विभाग ने साबित किया है। दोस्तों, आपने हल्दी जो है वो 1/4 चम्मच यानी 1 चम्मच का चौथा हिस्सा इस काढ़े के अंदर डालनी है और इसे उबाल लेना है। दोस्तों, अब लेने का तरीका भी जान लीजिए। अगर आप इसे गरम गरम ले सके तो बहुत अच्छा होगा, लेकिन अगर आप इसे ऐसे नहीं पीना चाहते, इसमें शहद मिक्स करना चाहते हैं, तो आप इसे हल्का सा गुनगुना कर लीजिए। यानी गरम गरम नहीं हो, फिर आप इसके अंदर शहद मिक्स कर दीजिए, क्योंकि गरम चीज के अंदर शहद नहीं डाली जाती, ये शायद आप जानते होंगे। अब जान लेते हैं इसे कब पीना है। सुबह खाली पेट अगर आप इस काढ़े को बनाकर सेवन करते हैं तो आपकी इम्यूनिटी बूस्ट हो जाएगी, इम्यूनिटी बढ़ जाएगी। इसके अलावा सर्दी जुकाम खांसी ये चीजें भी दूर हो जाएंगी। अगर आपको कोरोना हो चुका है तो भी आपने इस काढ़े का सेवन जरूर करना है। अगर नहीं हुआ, बचे रहना चाहते हैं, फिर भी आप इस काढ़े का सेवन जरूर करें। दोस्तों, ये जानकारी ये इन्फॉर्मेशन यही तक थी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, और अगर आपके कोई भी सवाल हो तो जरूर पूछिए। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं और ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और चाहते हैं, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए, ताकि आपको ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।